बहुत लोग सोचते हैं कि बार बार खांसी होना बस मौसम बदलने की वजह से है, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होता। अगर खांसी 2 से 3 हफ्तों से ज्यादा चल रही है तो यह सिर्फ मौसम नहीं हो सकता। यह अस्थमा, एलर्जी, इन्फेक्शन या फेफड़ों की किसी समस्या का संकेत हो सकता है। खासकर अगर खांसी के साथ सांस फूलना, सीने में जकड़न या रात में खांसी बढ़ना हो तो इसे नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। याद रखें, बार बार खांसी को दबाना समाधान नहीं है। उसका सही कारण पता करना सबसे जरूरी है। अगर खांसी लंबे समय तक बनी रहे तो पल्मोनोलॉजिस्ट से जांच जरूर करवाएं।